समारोह में बकड़ी कर दी नहीं करना तो यो के मतलब बगल का लगा फिर मैंने भी तो कुछ बताइए लुगा हलवाई सब घेर दिए मैं पूरा समार काम अपनी इच्छा का अच्छा वह शान की सब्जी किसने खाई मेरी वो ना खाती मेरी लुगा दुकान पर चले जाओ मतलब दुकान पर चले जाओ दिया कुछ एक बार भी कुछ दिया हो मम्मी दोनों चीज मीठी चीज सब लूँगा मैं टेस्ट का उत्पाद था दोनों मीठे की अलग तासीर हुआ है मुझे बता दियो खराब हुआ क्या भूल जाएगा देख लो कल शाम वाली चक्कर देखते हुए
सकाळी वगैरे ते साडीचं फुलं करतात तितक्या देखील आम्ही अरे गावात आपण ऐकून डबे नाही का